ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯನ ಮಹಾ ಜಗಜ್ಜ್ಯೋತಿ ಕ್ರಾಂತಿಯೋಗಿ ವಿಶ್ವಗುರು ಲಿಂಗಾಯತ ಧರ್ಮಸ್ಥಾಪಕರು ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನ ವಿಶ್ವಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿರವರನ್ನ ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನ ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತಾ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವಭೂಮಿ ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದಿಂದ ಸರ್ವರಿಗೂ ಶರಣರು ಈಗ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರ ಒಂದು ವಚನ ಗಾಯನವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತ ಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಹೊಲಬು ಗೆಟ್ಟ ಶಿಶು ತನ್ನ ತಾಯಿ ಬಯಸುವಂತೆ ಬಳಿತ ಪಶು ತನ್ನ ಹಿಂಡ ನರಸುವಂತೆ ಹೊಲಬು ಗೆಟ್ ಶಿಸು ತನ್ನ ತಾಯಿಯ ಬಯಸುವಂತೆ ಬಳಿ ತಪ್ಪಿದ ಪಶು ತನ್ನ ಹಿಂಡ ನರಸುವಂತೆ ಬಯಸುತ್ತಿದ್ದೆನಯ್ಯಾ ನಿಮ್ಮ ಶರಣರು ಬರುವೆಮಗೆ ಬಯಸುತ್ತಿದ್ದೆನಯ್ಯಾ ನಿಮ್ಮ ಭಕ್ತರು ಬರುವೆಮಗೆ ದಿನಕರನುದಯಕ್ಕೆ ಕಮಲ ವಿಕಸಿತವಾದಂತೆ ದಿನಕರನುದಯಕ್ಕೆ ಕಮಲ ವಿಕಸಿತವಾದಂತೆ ನಿಮ್ಮ ಶರಣರು ಬರವು ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ಶರಣರು ಬರವು ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವಾ ಹೊಲಬುಗೆಟ್ಟ ಸಿಸು ತನ್ನ ತಾಯಿ ಬಯಸುವಂತೆ ಬಳಿ ತಪ್ಪಿದ ಪಶು ತನ್ನ ಹಿಂಡ ನರಸುವಂತೆ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣಜಿ ಕಾಯಿ ಸ್ವಚ್ಛನಕ ಭಾವಾರ್ಥಕೋತಾ ಹೊಲಬುಗೆಟ್ಟ ಶಿಶು ತನ್ನ ತಾಯಿಯನ್ನು ಬಯಸುವಂತೆ ಒಂದು ಚಿಕ್ಕ ಮಗುವಿದೆ ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳಿ ಆ ಮಗುವಿಗೆ ಹೊಟ್ಟೆ ಹಸುವಾದಾಗ ಅದು ಅಳುತ್ತದೆ ತನ್ನ ತಾಯಿಯನ್ನು ನೆನಪು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ ಹಾಗೆ ಬಳಿ ತಪ್ಪಿದ ಪಶು ತನ್ನ ಹಿಂಡವನ್ನು ನರಸುವಂತೆ ಆ ಜಂಗಲ್ಗುಗೆ जंगल में जानवर भूख लगने के बाद में घास चरने को जाते हैं ना घर में एक छोटा सा बचड़ा रख रख कर जाते हैं समझो और उसका पेट भर जाता है वहाँ पर जंगल में बछड़े का माँ का तो पेट भरने के बाद में इस तरफ घर में का जो बछड़ा है ना छोटा वो बचड़ा माँ का याद करता है और उसका माँ बच्चे का याद करता है जब दोनों खेत से घर को आने के बाद में दोनों एक साथ मिलने के बाद में कितना खुशी होता ना वो दोनों जानवर और उसका बच्चे को वैसा ही महात्मा बसवर्णा जी बारहवीं शताब्दी में बसवा कल्याण के अंदर दुनिया का फर्स्ट पार्लियामेंट अनुभव मंडप स्थापन किए थे ना तो जब दूर दूर से लोग आते थे काश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक अफग़ानिस्तान से लेके बहुत दूर दूर से लोग आते थे अनुभव मंडप को वहाँ पर आने का बसवंडा जी उनको रास्ता देखते थे हमारे शरण लोग कब आएंगे और उनके साथ कब मुलाकात होंगे ये ये भाव अर्थ होता है जब सब लोग शरणों जो शरीर ही मंदिर है ये शरीर ही देवस्थान है ये शरीर ही देवालय है ये शरीर ही देगुल है बुलकर जो समझ के जो शरणों ने आते थे ना अनुभव मंडप को जब महात्मा ने बसवर्णा जी वो लोग सब मिलने के बाद में बहुत खुशी होकर लिखा हुआ ये वचन होता है तो आज का तारीख में मैं एक विनती करता हूँ भारत देश के अंदर लाखों करोड़ों मंदिर हैं अब मंदिर से किसी को कुछ भी नहीं हो रहा उल्टा भ्रष्टाचार ज़्यादा ज़्यादा बढ़ रहा है चोरी झूठ बनना दूसरों का हत्या करना ये सारे प्राणी हिंसा करना ये बहुत चल रहा है अभी सरदस्त जैसे कि ये वचन का भावर्थ जो होता है ना हर गांव में हर सिटी में हर तरफ देश के अंदर अनुभव मंडप की जरूरत है बसवा मंडप की जरूरत है अगर सरकार का हाथ से ये काम शुरू करे तो अपराध जितने भी जो गलत काम करते हैं इंसान वो सब गलत करना छोड़ दे सकता है क्योंकि उनको ये विचार मालूम नहीं ये विचार मालूम हो गए तो उन्होंने भी सच्चा इंसान बन सकता है बन सकता है विक्रम इस वचन के आधार के ऊपर चार बात चार विचार करते हुए आप सबको अच्छा लगा सच्चा लगा तो भारत देश के अंदर रहने वाले 150 करोड़ जनता को ऐसा विचार का शरणों का वचन का विचार तेईस भाषा में मिलता है प्रचार करने का कोशिश कीजिए आप एक महान देशभक्त हो सकते हैं देश का भक्त या राष्ट्रभक्त हो, हो सकते हैं बोलकर मैं इतना बोलते हुए लास्ट बस व कल्याण की जमीन से शेयर करता हूँ